हेलो दोस्तों, आप लोग मुझे सपोर्ट नहीं करते हैं छोटा क्रिएटर समझ के। प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक एंड सब्सक्राइब करिए। मैं आपको पेट्रोल डीजल के बारे में, टंकी पूरा पेट्रोल पंप के बारे में हर चीज़ आपको बताता रहूँगा कि ये ऐसा होता है, ये ऐसे करने पे ये होता है, कैसे अपन डलवाएंगे पूरा तेल मिलेगा, कैसे कहाँ से कैसे पेलते हैं सब बताएंगे। और ये हम लोग टेस्टिंग सुबह किए हैं, तो टेस्टिंग करने के बाद हम पेट्रोल डीजल ला के उधर से इसमें डाल देते हैं। टेस्टिंग जब तक नहीं करेंगे तो नोज़ल अपना चालू नहीं होता। धन्यवाद।